स्पेशल फोर्सेस मीटिंग। आप सभी वो लोग हैं जो अपने अपने काम में सबसे ज्यादा माहिर हैं, जो हमारे बजट में आए। इस मिशन में हर कदम पे खतरा मिलने वाला है, जैसे कि ये, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक ज्वालामुखी। एक ज्वालामुखी, जैसा कि मेरा असिस्टेंट कहना चाहता है, अनपढ़ कहीं का। असिस्टेंट तुम हो? असिस्टेंट मुझे तो एक डंडा तेरी नाक में डाल दूंगा, मुझे तो। एक्चुअली ये कॉम्पोजिट ज्वालामुखी है। इसकी शेप और हाइट से ही पता चलता है ये मामूली ज्वालामुखी नहीं है। ओके, ज्वालामुखी नहीं, भूल जाओ, मैंने ज्वालामुखी कहा था। ये है एक बहुत बड़ा महाहत्यार। पर दिखता तो बिल्कुल ज्वालामुखी जैसा ही है। हाँ, और अब सबसे डरावनी बात, ये है उनकी सरफरी लीडर। ओह, ये हमारी फोटो कहां से आ गई? नेक्स्ट। ओह, बम सेल्फी। नेक्स्ट। ये देखने से पहले मेरी आंखें नहीं फूट गई। कोटनी। और लो सेल्फीज। ये उनकी खतरनाक लीडर है। ओ ओ ओ ओ ओ, एक मिनट, क्या तुम इसे जानते हो? कौन? मैं? नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, एकदम नहीं। लाइफ में कभी इसे देखा नहीं। कौन है ये? मुझे क्या पता। पक्का झूठ बोल रहे हो, पर खैर आगे बढ़ते हैं। ग्रेट, तो प्लान क्या है? हाँ, तो प्लान ये है दोस्तों। स्टेप 1, हम चोरी छुपे पहुंचेंगे ईगल आइलैंड। हाँ? स्टेप 2, हम महाहत्यार के अंदर घुस जाएंगे, समझे? समझे। एंड स्टेप 3, इस महाहत्यार को तोड़ देंगे, मतलब जैसे तैसे कर ही लेंगे। कोई प्लान नहीं है। और ये सब करेंगे बर्ड आइलैंड और पिगी आइलैंड के तहस नहस होने से पहले। है ना प्लान हिट? ओके, पर मेरे कुछ सवाल हैं। एक तो तुम लड़कियों के सवाल खत्म नहीं होते। आई डोंट नो व्हाई। हाँ, तो हम आइलैंड पर पहुंचेंगे कैसे? ये महाहत्यार है क्या और हम उसे तोड़ेंगे कैसे? ये सब हमने कर भी लिया तो वहाँ से सही सलामत निकलेंगे कैसे? क्योंकि प्लान में ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल सही लीडर, ये क्यों नहीं है? मैंने कहा था ना, ये बहुत स्मार्ट है। हाँ, तेरी तो बहन है, तू तो बोलेगा ही। माइटी ईगल, क्या क्या? मैंने कुछ नहीं किया। आपके पास ईगल आइलैंड का नक्शा है? क्या? नहीं नहीं, कोई नक्शा नहीं। ओह, ये तो नक्शा है। और नहीं तो क्या रिक्शा है? ओके, जरा क्या? एक मिनट रुको, तुमने कोई आवाज सुनी? कौन सी आवाज सुनी है? जैसे कोई कुकर की सीटी। मुझे तो ऐसी आवाज आ रही है। बाहर देखो। भागो! इमरजेंसी एग्जिट। बुलावा आने वाला था। नहीं, रुको। इसकी तो बालकनी नहीं है, मर गए। मेरे साथ। I've known her for 2 years, and the best part of it is the way it all started. First day of school, same classes, Jay's mashing. Everyone looked at us like we planned it. Part of me was embarrassed, other half was bad.